सबसे पहले आपको बताएं कि फैसलाबाद शहर में ठंडी हवाओं के डेरे हैं। दर्जा हरारत में कमी हो गई है, मौसम खुशगवार हो गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में आइंदा 12 घंटों तक ठंडी हवाएं चलेंगी। आपको बताएं कि फैसलाबाद शहर में ठंडी हवाओं का राज है, दर्जा हरारत में कमी हो गई है। मजीद बात कर लेते हैं हन्नान बुखारी से। हन्नान, बताइएगा। जी बिल्कुल, ठंडी हवाओं ने फैसलाबाद में डेरे जमा लिए हैं और इन ठंडी हवाओं की वजह से दर्जा हरारत में भी काफ़ी हद तक कमी आई है। अगर महकमा मौसमियात की बात की जाए तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 36.8 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 22.6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। जबकि मौजूदा सूरत हाल की अगर बात की जाए तो 29 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत महकमा मौसमियात के मुताबिक रिकॉर्ड किया गया है। हवा में नमी का तनासब 40%, जबकि हवा 10 से 12 नॉट की रफ्तार से चल रही है। महकमा मौसमियात का कहना है कि शहर फैसलाबाद के अंदर जुज़वी तौर पे बारिश के चांसेस तो मौजूद हैं, लेकिन बहुत कम, क्योंकि ये जो हवा चल रही है ठंडी हवा, इससे बादलों के डेरे तो शहर फैसलाबाद के अंदर मौजूद हैं, लेकिन बारिश के चांसेस बहुत कम है। और इसी तरह ठंडी हवा जो है तकरीबन आइंदा 12 घंटों तक जारी रहेगी और हो सकता है कि बारिश भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश जो है वो हो। और महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आइंदा 24 घंटों के अंदर अगर यही सूरत हाल रही तो मजीद दर्जा हरारत में कमी आएगी। अलबत्ता फैसलाबाद के शहरी जो हैं वो काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि 2 से 3 दिन से गर्मी का जोर काफ़ी ज़्यादा था शहर फैसलाबाद के अंदर, और अब ठंडी हवाओं की वजह से ये जोर टूटता हुआ नज़र आ रहा है। इसी वजह से शहरी जो हैं वो खुश हैं। उनका कहना है कि रोज़े जो हैं ये रमज़ान का महीना है और रमज़ान बरकतों का महीना है, और बरकतों के महीनों में ठंडी हवाएं अल्लाह ताला ने शहर फैसलाबाद। बहुत शुक्रिया हन्नान, आप हमें अपडेट कर रहे थे।